दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग 3D प्रिंटिंग के बारे में जानेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि 3D प्रिंटिंग क्या है, ये कैसे काम करता है और इसके साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि इसके क्या फायदे हैं और क्या नुकसान। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, 3D का मतलब होता है 3 डायमेंशन। सामान्य रूप से हम किसी भी इमेज की केवल लंबाई और चौड़ाई ही देख पाते हैं, लेकिन 3D इमेज में हम उस इमेज की गहराई भी देख सकते हैं। खास बात यह है कि ऐसी इमेज देखने में बिल्कुल वास्तविक लगती है और इसका अनुभव आपने 3D गेम खेलने या 3D मूवी देखने समय भी जरूर किया होगा। 3D प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी से आप किसी भी वस्तु या ऑब्जेक्ट का कॉपी बना सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी और नई टेक्नोलॉजी है। 3D प्रिंटिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक डिजिटल मॉडल एक ठोस वस्तु या ऑब्जेक्ट में बदल जाता है, जिसके कारण 3D प्रिंटिंग बहुत जल्दी लोकप्रिय हो गई है। 3D प्रिंटिंग कैसे काम करती है? दोस्तों, सबसे पहले जिस भी वस्तु या ऑब्जेक्ट का 3D प्रिंटिंग करना होता है, उस वस्तु या ऑब्जेक्ट का वर्चुअल डिजाइन बनाया जाता है। यह डिजाइन 3D प्रिंटिंग को पढ़ने के लिए ब्लूप्रिंट की तरह काम करता है। वर्चुअल डिजाइन कैड या ब्लेंडर सॉफ्टवेयर का उपयोग करके बनाया जाता है। यह एक प्रकार का सॉफ्टवेयर होता है जो ड्राइंग इमेज और तकनीकी इमेज बना सकता है। एक 3D स्कैनर का उपयोग करके भी एक वर्चुअल डिजाइन बनाया जा सकता है, जो मूल रूप से विभिन्न कोनों से इसकी तस्वीरें लेकर मौजूदा वस्तु की एक प्रति बनाता है। वर्चुअल मॉडल बनने के बाद इसे प्रिंटिंग के लिए तैयार किया जाता है। स्लाइसिंग नामक प्रक्रिया का उपयोग करके मॉडल को कई परतों में तोड़ा जाता है। स्लाइसिंग मॉडल लेती हैं और इसे विशेष सॉफ्टवेयर का उपयोग करके सैकड़ों या हजारों पतली क्षैतिज परतों में स्लाइस करती है। मॉडल को स्लाइस करने के बाद स्लाइस 3D प्रिंटिंग पर अपलोड करने के लिए तैयार हो जाती है। 3D प्रिंटिंग पर कंप्यूटर से कटा हुआ मॉडल को ट्रांसफर करने के लिए USB केबल या वाईफाई कनेक्शन का उपयोग किया जाता है। जब फाइल 3D प्रिंटिंग पर अपलोड की जाती है तो यह मॉडल के प्रत्येक टुकड़े को पढ़ती है। इसके बाद 3D प्रिंटिंग प्लास्टिक, रबर, कॉपर, लोहा आदि मटेरियल का इस्तेमाल करके उस वस्तु या ऑब्जेक्ट का बिल्कुल हूबहू मॉडल तैयार कर देता है। आजकल 3D प्रिंटिंग का चलन इतना बढ़ गया है कि इन तकनीकी के जरिए न सिर्फ मूर्ति, बर्तन, कार और मोटरसाइकिल के पार्ट्स बनाए जा रहे हैं, बल्कि मकान भी बनाए जा रहे हैं। और इसके साथ साथ इंसानी शरीर के कई अंग बनाना भी संभव हो गया है, जैसे दांत, कान और हड्डी के पार्ट्स 3D प्रिंटिंग के जरिए बड़ी आसानी से बनाए जाने लगे। वाकई 3D प्रिंटिंग एक हैरान कर देने वाली तकनीकी है जो हमारी लाइफ को और भी आरामदायक बनाने में मददगार साबित होगी। 3D प्रिंटिंग के क्या क्या फायदे हैं? 3D प्रिंटिंग से हम यूनिक वस्तु अर्थात जो मार्केट में अवेलेबल न हो उसे भी प्रिंट कर सकते हैं। 3D प्रिंटिंग में हम अपने अनुसार डिजाइन कर प्रिंट कर सकते हैं। 3D प्रिंटिंग से उत्पादन में वेस्टेज कम होती है। 3D प्रिंटिंग में जोखिम बहुत कम होता है। दोस्तों, 3D प्रिंटिंग के फायदे के साथ साथ कुछ नुकसान भी हैं, जैसे 3D प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी बहुत एक्सपेंसिव होता है। 3D प्रिंटिंग बहुत धीरे धीरे कार्य करता है। इसमें बिजली खपत बहुत ज़्यादा होती है। 3D प्रिंटिंग से खतरनाक हथियार का उत्पादन भी हो सकता है। 3D प्रिंटिंग का उपयोग। दोस्तों, 3D प्रिंटिंग का उपयोग स्पेस इंजीनियरिंग, ऑटोमोटिव, रोबोटिक्स, इंडस्ट्रियल टूल्स, हेल्थ केयर, प्रोडक्ट डिजाइन, इंटरटेनमेंट, एजुकेशन के क्षेत्र में किया जाता है। 3D प्रिंटिंग का सबसे महत्वपूर्ण उपयोग कृत्रिम मानव अंग बनाने में हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, मेलबर्न TTP नाम की एक कंपनी है जो इस अनोखे प्रयोग को अंजाम दे रही है। 3D प्रिंटिंग से मानव अंग बनाने के लिए स्टेम सेल की मदद से प्रयोगशाला में बनाई गई मानव कोशिकाओं को कच्चे माल की तरह इस्तेमाल किया जाएगा। ब्रिटिश वैज्ञानिकों ने एक खास नोजल विकसित करके इस दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठाए। इस नोजल की मदद से प्रयोगशाला में अभी मानव कान प्रिंट करके तैयार कर लिया गया है। वैज्ञानिक अब मानव लीवर और हड्डियों को 3D प्रिंटिंग से बनाने की तैयारी में जुटे हैं। मेलबर्न TTP कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर का कहना है कि वे जल्द ही 3D प्रिंटिंग से मानव अंग बनाने में कामयाबी हासिल कर लेंगे और अगले 10 वर्षों के भीतर
मानव अंग प्रत्यारोपण के लिए डोनर्स की जरूरत खत्म हो जाएगी। दोस्तों, 3D प्रिंटिंग के बारे में जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर करें। अपना प्यार और बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।